पुलिस सर प्लीज मुझे यहाँ से निकालो, मेरी जिप इस रोड से चिपक गई है। अरे चमेली रुको, मैं तुम्हें इस जेल से बाहर निकालता हूँ। अरे वाह, मैंने तो उस पुलिस वाले को पागल ही बना दिया। अरे ओ मैया, इसके पास तो मेरी फेवरेट लॉलीपॉप है। तो चलो जल्दी से अपनी खुफिया सुरंग से होकर जेल से बाहर निकल जाती हूँ। अरे वाह, अब तो मैं अपनी जेल से बाहर आ ही गई। तो चलो मैं इनको खा लेती हूँ। अरे नहीं चमेली, कभी मुझे पागल पुलिस वाले ने पकड़ लिया, तो अब मैं इन्हें कैसे खाऊं? हाँ आइडिया, मैं एक चम्मच लेकर इन लॉलीपॉप की पन्नी निकालकर इन्हें टुकड़े टुकड़े कर लेती हूँ। चलो तो अब मैं जल्दी से इधर से निकलती हूँ, अब तो मुझे किसी का बाप भी नहीं पकड़ पाएगा। अरे वाह, अब तो मैं अपनी जेल में आ ही गई। चलो तो मैं लाइटर जलाकर इसे पिघला लेती हूँ और एक सटीक को बीच में डाल देती हूँ और ये टेस्टी लॉलीपॉप को खाकर मजे करती हूँ। मम्मी पापा से प्यार करने वाली वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।